गवर्नमेंट से मुझे ये उम्मीद नहीं थी हमें ऐसा करेगा क्योंकि तो इंडिया तो बहुत बड़ा कंट्री है ना ट्रेन ने मेरी माँ को पूछला हुआ है मैं उस ट्रेन में उस डेट बॉडी को लेके जाना नहीं चाहता हूँ एम्बुलेंस नहीं कर सकते हमारे डेट बॉडी का हम इधर ही सके हम इधर ही नहीं हा आहे तपेंद्र भंडारी नेपाळी बांधव पुष्पक एक्सप्रेसला जळगाव जिल्ह्यातील पाचोरा तालुक्यात झालेल्या अपघातात त्याची आई कमला भंडारी यांचा दुर्दैवी मृत्यू झाला होता आईच्या मृत्यूनंतर तिचा मृतदेह घेण्यासाठी तो जळगावात आला होता आईचा मृतदेह लवकरात लवकर आपल्या गावी घेऊन अंत्यसंस्कार व्हावेत म्हणून त्याची अशा प्रकारे घालमेल सुरू होती कमला भंडारी या त्यांची सून राधासोबत पुष्पक एक्सप्रेसने लखनऊहून मुंबईला जात होत्या पण दुर्दैवाने अपघातात त्यांचा मृत्यू झाला अपघाताच्या दुसऱ्या दिवशी मृतदेह घेण्यासाठी त्यांचा मुलगा तपेंद्र भंडारी हा जळगावात आला होता सर्व प्रकारची कायदेशीर प्रक्रिया पूर्ण झाल्यानंतर जिल्हा प्रशासन कमला भंडारी यांचा मृतदेह पुष्पक एक्सप्रेसने गोरखपूर पर्यंत आणि पुढे रुग्णवाहिकेने नेपाळ मध्ये गावी पाठवणार होत पण जेव्हा तपेंद्रला ही बाब समजली तेव्हा त्याच्यासह नेपाळी बांधवांनी नाराजी व्यक्त केली ज्या ट्रेनने माझ्या आईला चिरडलं त्यातूनच तिचा मृतदेह नेणार नाही भारताने किमान एअर अम्बुलन्स किंवा रुग्णवाहिकेची व्यवस्था करावी अशी मागणी तपेंद्रने केली होती इंडियन गव्हर्नमेंट चे मुद नाही क्योंकि तो इंडिया बहुत बडा कंट्री आहे ना तो आम्ही लागत आहे तो इजिली कर तो अभी इतना टाइम इतना ज्यादा एक्सपेक्टेशन काम इतना सा हो रहा है तो, तो अभी क्या रही है तकलीफ यही है ये कि हम ट्रेन से जिस ट्रेन ने मेरी माँ को कुचला हुआ है मैं उस ट्रेन में उस डेड बॉडी को लेकर जाना नहीं चाहता हूँ मैं बाई एम्बुलेंस कर देते या एयर एम्बुलेंस कर देते हमारी घर पे डेड बॉडी को छोड़ दे छोड़ दीजिए इतनी बड़ी कंट्री है इतना बड़ा मतलब स्टेट है और एक चीज है तो इतना इतना छोटा सा काम हमारे लिए कर दीजिए बस वही वही कहना चाहूंगा मैं अभी तकलीफ को हमें ट्रेन से भेजना चाहते हैं तो हम डायरेक्ट वो ट्रेन से इन करेंगे आउट करेंगे चेक इन करेंगे बहुत सारी फॉर्मेलिटी रहेगी ना पूरी करनी रहेगी तो हम जल्दी पहुंच जाएंगे वहाँ पे दाह संस्कार भी हमें करना है घर पे लोग इंतजार कर रहे हैं तो भाई बा, एम्बुलेंस से हमें भेज दीजिए बस वही है अभी हमारा एक ही है कि हम है है चाहते हैं एम्बुलेंस से हमें भेजे घर तक पहुँचाए सुबह कमेंटमेंट किया था और बहुत सारे मीडिया वाले आए कम से कम पचास मीडिया को अभी तक मैं बोल चुका हूँ तो सब आए उस टाइम पे अभी तकलीफ तो में कोई खड़े नहीं है कोई जाके वहाँ पे क्वेश्चन नहीं कर रहा है हमारी तरफ हमारा कर रहे लेकिन उनकी तरफ क्यों नहीं कर रहे क्यों नहीं आप भेज रहे हो करके तो हम चाहते हैं कि आप लोग उनको पूछे क्यों नहीं कर रहे सुबह में एक किया मैंने बोला हाँ इंडिया बहुत अच्छा है करके दे दिया सब कुछ हो गया तो लोगों तो ये मैसेज गया ना तो ये मैसेज भी लोगों तक तो पहुँचाइए कि अभी वो नहीं कर रहे हमें सिर्फ इतना ही तो कर रहे एम्बुलेंस चाहिए बस एम्बुलेंस करके भेज दीजिए ना मतलब तो सवेरे आपको बोला गया था कि एम्बुलेंस से एड्रेस लिखा गया था मेरा घर तक का अच्छा। तो अभी नहीं कर रहे तो जब तक तो हम एम्बुलेंस नहीं कर सकते हमारी डेड बॉडी का हम इधर ही रखेंगे हम इधर ही रहेंगे इधर ही बैठेंगे तो जो पहला स्टार्टिंग में हमारे से जो पेपर में जब लिखा गया था पेपर में जो पूर्ण साहिब ने भी जो हमारे सामने कमिटमेंट किया था ये बोले थे कि तुम्हारे को स्टेट एम्बुलेंस दे रही है फ्यूल हम दे रहे रेलवे वाले इन्होंने ये बोला था तो हमने बोला ठीक है हमारे को क्या हमारा बॉडी घर पे पहुंच जाए बस हो गया बाकी हमको नहीं चाहिए बाकी किससे कंसर्न नहीं है कौन क्या दे रहा है हमारा बॉडी घर पे पहुंच जाए बस हो गया तो ये हम बोले ठीक है एक घंटा हो गया दो घंटा हो गया अभी पांच घंटे हो गए अभी तक हमको हमारा बॉडी लेने के लिए हमको तरसना पड़ रहा है ये अच्छी बात है महाराष्ट्र में हमको ये चीज मतलब पर प्रांत है मतलब ये पर प्रांत है बोल के मतलब हमको ये भाई बिहेवियर करेंगे हम लोग को हमारे ऊपर मतलब जो कर रहे हैं ना अलग कर रहे हैं कि हमारे मतलब भारत वाले को हम अलग फैसिलिटी देंगे और नेपाल वाले को अलग हम लोग अभी तक एमबीसी तक हम लोग नहीं पहुंचे क्योंकि अभी तक हमको सहकार्य कर रहा था सवेरे से महाराष्ट्र गवर्नमेंट जो जितना भी है रेलवे गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट हमको सहकार्य कर रहा था अभी तक तो हम शांत बैठे थे दुःखात असलेल्या नेपाळी बांधवांची मागणी जिल्हा प्रशासनाने मान्य केली आणि माणुसकीच्या नात्याने मृतदेह रुग्णवाहिकेतून नेपाळपर्यंत सोडण्यास सहमती दर्शवली केवल नेपाली बांधवानी ने आभार ही व्यक्त के लिए मेरी माँ का हेल्प किया मेरा माँ का बॉडी घर तक पहुँचाने के लिए सर मीडिया लोगो को पुलिस को सबको डॉक्टर को, को सबको थैंक यू बोलना चाहते थे सभी मीडिया कर्मी लोकल प्रशासन केंद्र सरकार और आगे देवागे, देवागे, देवागे। मिनिस्टर अखनीश महाजन जिन्होंने एम्बुलेंस भेजा उनको सभी मीडिया कर्मी सभी को शुक्रिया अदा रात्रि उशिरा आई मृतदेह घे तपेंद्र आपल्या मित्रमंडळींसोबत नेपाळच्या दिशेने रवाना झाला त्याचे पाणावलेले डोळे पाहून उपस्थित असलेल्या सर्वांनाच गईवरून आलं होतं प्रशांत भधाने लोकमत डॉट कॉम जळगाव